हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मेडिसिन एंड क्लिप्स। तो आज अपन देखने वाले हैं जूका कोल्ड डीएस सस्पेंशन, जो कि अल्केम द्वारा मैन्युफैक्चर या मार्केट किया जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं इसके कॉम्बिनेशन और कंटेंट। तो इसके अंदर होता है पैरासीटामॉल 250 mg में, और फेनाइलिफिलिरिन होता है इसके अंदर 5 mg, और क्लोरोफिलेरामाइन मिलियट 2 mg के अंदर इसमें होता है। अभी बात करी जाए इसकी यूजेस की, तो ये क्या काम आती है। तो सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल छोटे बच्चों में जो कि सर्दी, खांसी, एलर्जी हो जाती है, इन समस्या में इसका यूज़ कर सकते हैं। मौसम चेंज की वजह से बच्चों को सर्दी, एलर्जी या तो बुखार और खांसी की समस्या हो रही है, तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे बच्चों की रनिंग नोज़ यानी कि जैसे बच्चों में बार बार नाक से पानी आना, छींके आना, बार बार सर्दी, एलर्जी हो जाना, तो इन समस्याओं में इसको आप यूज़ कर सकते हैं। इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट है। लेकिन इसे यूज़ करने से